तो फ्रेंड, सर्दी का मौसम है, आपको है खांसी जुकाम, तो ये नुस्खा जरूर आजमाइए। ये है अदरक। देखो, अदरक को आग में अच्छी तरह से इस तरह से अपने गैस में इस तरह से इसको थोड़ा सा पका दीजिए और उसके बाद करिए इस तरह से इसका चॉप। ये डाला, देखिए, चॉप चॉप अदरक। और ये है काली मिर्च साबुत। इसको हल्का सा फ्राई पैन में इसको गरम कर लीजिए, थोड़ा सा भून लीजिए और उसके बाद क्रश पेपर मोटा मोटा करा हुआ इसको भी करिए इसमें मिक्स। और इसमें लीजिए 2 चम्मच हनी, ये देखिए इस तरीके से, और इसको करिए मिक्स। और इसको करीबन ये इंग्रेडिएंट जो मैंने तीनों डाले इसको 1 मिनट तक इस तरह से करते रहिए। और इसको मिक्स करने के बाद फ्रेंड, अगर आपका खांसी रुक नहीं रही है तो इसको हल्के से टीस्पून में लीजिए और इसको जीभ में रख के इसको चाटिए जीभ से, और इसको लीजिए दिन में 2 या 3 बार, आपको अवश्य रिलीफ मिलेगा। और इसको 1-2 दिन लोगे ना तो आपका खांसी अवश्य ही जो है वो कफ जो है वो कम हो जाएगा। यह है शेफ नेगी का घरेलू नुस्खा, इसको अवश्य एक बार आजमाइए। थैंक यू।